हेलो दोस्तों, मैं इस समय इलाहाबाद के शांतिपुरम फार्म हाउस सेंटर पर हूँ। चलिए मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ। सेंटर का नाम RAF शांतिपुरम फार्म हाउस इलाहाबाद। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट की संख्या मैक्सिमम 420 है और देख सकते हैं मेरे हिसाब से 150 के आसपास वो लाइन लग रही है। 150 के आसपास बच्चे प्रेजेंट हैं। जब भी टाइपिंग टेस्ट ख़त्म होगा मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा कि कितने बच्चे जो हैं प्रेजेंट के बाद जो है पास हुए हैं। आप देख सकते हैं कितने बच्चे हैं। ये लगभग 150 से 200, इससे ज़्यादा नहीं है, मैक्सिमम 200 मान सकते हैं। 7 बज गए हैं, सुबह के 7 AM, इसलिए यहाँ की एंट्री शुरू हो गई है स्टूडेंट्स की। जैसे ही बच्चे निकलते हैं मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा कि कितने स्टूडेंट्स पास हुए हैं, कितने स्टूडेंट्स टाइपिंग में पास हुए हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन